શિવલ્લભાધીશ કી જય શ્રી મહાપ્રભુજીનું સર્વોત્તમજીનું સત્યાવીસમું નામ સર્વલક્ષણ સંપન્ન શ્રી મહાપ્રભુજી સર્વલક્ષણ સંપન્ન છે જેવી રીતે શ્રી પૂર્ણ પુરુષોત્તમ ઐશ્વર્ય વીર્ય યશ્રી જ્ઞાન વૈરાગ્ય અનેક લક્ષણ અનેક સામર્થ્ય કરી સંપન્ન છે તેવી જ રીતે શ્રી મહાપ્રભુજી છે અને આપના અતિ બલથી આપ ભક્તને પણ ઐશ્વર્ય આદિ ધર્મ કરી સામર્થ્યવાન કરે છે અલૌકિક દાન કરે છે તેથી પુષ્ટિ ભક્ત શ્રી ઠાકોરજીનું સેવન ભજન અનુભવ કરી પુષ્ટિ માર્ગના ફલને પ્રાપ્ત થાય છે અને સર્વ સર્વલક્ષણ સંપન્નમાં વાર્તા પ્રસંગ પદ્મનાભદાસજી ભાવ સિંધુમાંથી આપણે જોઈએ કે કઈ રીતે શ્રી પોતાના દરેક ધર્મ પોતાના સેવકમાં પ્રસ્થાપિત કરે છે શ્રી આચાર્યજી મહાપ્રભુ કે સેવક પદ્મનાભદાસજી નિત્ય ના ચંપક લતાજી છે સો એ શ્રી ભાગવતજી કી વ્યાવૃત્તિ કરતે રાત્રિ શ્રી મથુરાનાથજી જતાઈ જો હમ દો સ્વરૂપે તુમારે ગામ મેં આયે હૈ શ્રી વલ્લભાચાર્યજી सो तुम सवारे आई के आपको साष्टांग धनवत प्रणाम करियो और शरण आइयो सो तुम्हारे माथे में पधारूंगो तुम सो सेवा कराऊंगो मैं मथुरा मंडल को राजा हूँ आंखें खुली गई मन में चटपटी लागी ब्राह्मण क्षत्रिय आदि सबन को लेके सवेरे सामने गए श्री माँ प्रभु जी व्रत सो अडेल पधारथे सो एक कोस पे आपके समाज को दर्शन भयो पास जाए दर्शन करी रोम रोम पुलकित वह गए चरणार्वीन में गिरी परे शरीर की सुधी न रहे फेरी आपने माथे धरे श्रीहस्त को श्रीहस्त सो पकड़ी के ठाडे किए नेत्र सो आंसू की धारा चले मुख सो बोल आवे नाही आपने श्रीहस्त माथे भरियों धरियो तब कछु चेत भयो बिन्नती करी जो प्रभु आज जन्मधारे को फल प्राप्त भयो फैरी पद्मनाभ दास जी कुटुंब शरण आए और उनके संग हजार रन जीव शरण आए बिनती करी राज अब कहा गया है तो श्री आचार्य जी कहे श्री ठाकुर जी की सेवा करो सो इनके माध्यम श्री मथुरा नाथ जी की सेवा पधराई दिनी सेवा की रीत भांत सब बताई પાછે પદ્માનાભદાસજીને શ્રી આચાર્ય જી કો શ્રવણ કરી કે સંકલ્પ કિ આજ પાછે શ્રી ભાગવત કી વૃત્તિ ન લેની ભિક્ષા વૃત્તિ કરની વૈશ્યવૃત્તિ કરની અનાસ પ્રાપ્ત હોય સો લોર એનકી બેટી તુલસા મહાન ભગવદીય શ્રી મથુરાનાથજી રસોઈ સેવા કરતી છોટી બહેની વિવાહ યોગ્ય ભાઈ एक बेर वैष्णव मंडली भाई ता समय पद्मनाभ दास जी के मन में आई जो कोई श्री महाप्रभु जी को सेवक बताओ ताको मेरी बेटी देव तब भगवत इच्छा थे कोई बोलो अमुका को बेटा भलो वैष्णव है सो वाक्य विजाति की तो खबर नहीं पद्मनाभ दास जी ने केवल वैष्णो भाव में वैष्णव के बेटा को तिलक कियो तुलसा ने सुनी चिंता भई या तो लो विरुद्ध बात भई पिता की दृढ़ता देखवे के लिए कई सगाई फेरो तब इन्हन कही अंगूठा काटो कई अंगूठा कैसे काट्यो जाई तब कहे सगाई कैसे फेरे फेरी ज्ञातीवारे वाले झगराई के बैठी रहे और ब्यावा वाह वैष्णव के संग करियो काहू की कछु चली नहीं यह वीर्य गुण को प्रागट्य दिखायो ज्ञातिजन ने महातापी ने बेटी नो ब्याह करो फेरी पद्मनाभ जी आपके शरणार्विंद के पास रहे सोशी श्री सुबोधिनी जी वचनामृत आपकी श्री मुक्ति बहुत सुने सुबोधिनी जी मार्ग को सिद्धांत हृदया रूढ़ वह गयो सो एक दिन आप प्रयाग पधारे रात्रि में कथा कही आज्ञा करी जो ऑडेल सो श्री महालक्ष्मी जी को पधरा इलावे सो कौन है रात्रि बहुत गई थी पद्मनाभ दास जी वाई समय दंडवत करी चली दिए तीर पर जाए के देखे तो दस बरस को लरिका डोंगी लिए ठाडो है तीन ने पूछी तुम पार जाओगे कहीं जाऊंगो उतरी के पार गए फेरी लरिका ने कही फेरी आओगे तब कही हाँ आऊंगो तो अड़ेल में जाए बिनती करी श्री माँ प्रभु जी को पधराए लाए ऐसे परम सुख की सेवा करी और पद्मनाभ दासी की जिजमान क्षत्राणी थी नित्य दर्शन में तुलसा के पास आई कहती पद्मनाभ दास जी को विनती करो मोको एक संतति दे ज्योतिषी ग्रह अन्याश्रय किए बेटा भयो नाही सो आपको दया आई श्री प्रभु जी को स्वरूप हृदय में धरी वासो कहे मेरे अंगुष्ट को चरणामृत ले जा तेरे बेटा हो गो। ताको नाम मथुरा दास धरियो पद्मनाभ दास जी की कृपा ते वाको पुत्र भयो ताते अतुल जश वा नगर में भयो यह महा यश गुण को महात्म्य दिखायो હવે આવે છે ઐશ્વર્ય ગુણ કોઈ પંડિત પદ્મનાભદાસજી કે સામે અન્ય માર્ગી આવે સો વાદ કરી શકે નહીં જો આવે સો જસ હી ગાવે ઈશ્વર પૂજ્ય તે લોકે મૂડેરપી યદા તદા નિજ શું વલ્લભના નિજ સેવકો યશગાન કરે તે તો સમજી શકાય પણ અન્ય માર્ગીય પણ આવો યશ કરતા આપનો ઐશ્વર્ય ગુણ એક બેર શ્રી મહાપ્રભુજી સો અડેલ પધારથ હતી मार्ग में एक व्यापारी लूटी गयो सो व्यापारी आपको नाम पूछ तो आयो पद्मनाभ दास जी ने सुनी सुनती मन में आई आप तो भोजन कर रहे हैं जो भोजन में आपको बोल सुनी लेंगी तो भोजन में विलंब होएगी तो मेरो धर्म जाएगो सो वाको द्रव्य एक बनिया की दुकान सो दिवायो अपनो धर्म गहने धरी दिए या धर्मी के संबंध थे श्री वल्लभ धर्मी स्वरूप संबंधी अपनो लौकिक देह धरने लौकिक देह गहने धरी आते तो हो कछु बड़ी बात नहीं तो आपे अपनो धर्म गहने मुकी दीदो श्री वल्लभ धर्मी स्वरूप ना सुखार थे फेरी बाद में रामदास जी ने एक राजा को महाभारत सुनायो तहां साक्षात वीर्य रस प्रकट की भयो જેસે તૈસે પૂરો કીઓ રાજા બહુ દ્રવ્ય દેવે લાગ્યો તો જીતનો દ્રવ્ય આ બન્યા કો ચૂકાવનો હતો તાય કે ચૂકતો કરી શ્રી ગુણ કો પ્રગટ દેખાયો જેના સેવકની શ્રી આવી છે તેના સ્વામીની શ્રી કેવી હશે એક સમયે રામદાસજી શિનાજી કે વિતર્યા આપને સેવ્ય સ્વરૂપ पद्मनाभ दास जी के माथे शीना शिनाजी की सेवा में रहे कहते दिन में मुगल आयो श्री ठाकुर जी को लूट में ले गयो वाके पीछे सात दिवस अन्न जल ग्रहण न किए पाछे आके स्त्री के द्वारा प्रेरणा कराए वा मुगल के हाथ सो श्री ठाकुर जी प्राप्त किए घर में लाए पंचामृत कराए बैठाए बड़ो उत्सव कियो रामदास ने हूँ श्रीजी द्वार में अब बात जानी सात दिन अन्न जल न लियो फेरी श्रीजी द्वार में दो परस्पर मिले सुशी ठाकुर जी लूट में पधारे तासो ऐसो वैराग्य अंगीकार कियो अन्न जल कच्छू लियो नाही फेरी निर्धार कियो जो मथुरा जी को जारी भरावनी होगी तो श्री ठाकुर जी प्राप्त हो ही जाएंगे ના તો શ્રી ઠાકોરજી કે સંગ પ્રાણ દેવંગો જે પ્રભુ ચોરીમાં પધાર્યા છે તેની સાથે હું મારા પ્રાણ આપી દઈશ ઓર અપનો આત્મા પ્રભુન કે સંગ કો સુખ વિચાર્યો પ્રભુએ અત્યારે વિપ્રયોગ સુખ વિચાર્યું છે માટે તે પણ આપે સ્વીકાર કર્યો યહ વૈરાગ્ય ગુણકો પ્રાગટ્ય દેખાયો સો તિનકો વિયોગ ફેરી અર્થ કી ઈચ્છા ચાહે સો દાસ નહીં ઠાકોરજી વિયોગ કરાવવા ઈચ્છે છે અને તેને ઠુકરાવીને જો સંયોગ ઈચ્છા રાખે તો તે દાસ ધર્મ નથી એટલે આ હતો વૈરાગ્ય ગુણ એક બે દાસજી શ્રી મથરાનાથજી કો પદરાય સા કુટુંબ અડેલાએ આપકે વચનામૃત લાવણના અમૃત કો પાન કરતે घर के सकुटुम्ब आपके चरणार्व इनकी सेवा में रहते इनकी स्त्रीजन अक्का जी की सेवा में रहे फेरी अपने विचारी जो कनोज में इन बिना भाव शिथिल हो जाते ताते बेगी पठावे सो केवल छोलाई छौकी के, छोला के सब समय में समर्प एक वैष्णव लौकिक दृष्टि सो देखे फेरी दूसरे दिन राजभोग के समय पद्मनाभ दास जी के घर श्री आचार्य जी पधारे मंदिर में भीतर गए देखे तो श्री ठाकुर जी के अगारी थार में छोलान की ढेरी देखी आपने पूछी कैसी है कब तब कहीं राज या दार भात रोटी या खीर या पूरी साग संघाना रायता ऐसे सब ढेरी के नाम बताए सुनी कि आपको हृदय भरी आयो જો ઈન કોઈ ઇતનો દ્રવ્ય કો સંકો છે પરિ કાહુ વૈષ્ણવ કો જતાઈ નહીં ફેર જાની શ્રી મહાપ્રભુજી કોઈ શ્રમ દેખી કે ભયો હૈતા અહેનો ઉચિત નહીં જ્ઞાન ધર્મ શ્રી વલ્લભના અંતઃકરણને જાણી પોતાનો ભાવ પોતાનો ભાવ છે શ્રી વલ્લભ પાસે રહેવાનો તે છોડી દીધો અને હવે શ્રી વલ્લભથી વિદા થશે तो ज्ञान धर्म स्वभाव विजय स्वभाव नो विजय करयो आपने रहवतु सेवा लप्पा से पण हवे अई थी पधारी जैसे सो मार्ग में खर्च को बंदोबस्त करी नाव में श्री ठाकुर जी पधराए आपसो विदा होई वे आए तब आपने कही श्री ठाकुर जी कहां विराजे है कहे नाव में आप जाने अभी या रहई को नहीं चित में बहुत दुख भयो वह आपके में गिरी परे फेरी चले फेरी गिरी परे फेरी चले ऐसे करत ऐसी दिशा देख आपने आज्ञा करी पद्मनाथ दास जी खेद मती करो हम कनुष्वेंगे सो तैयारी राखियो हम तुम सो एक क्षण दूर नहीं तुम तो हमारो हृदय हो सो इनके संग जाए दिनकर सेठ को संग करी दिए जो इनके संग जाए नाव में बैठा आए फेरी पद्मनाभ दास जी को दुख को समुद्र उम जो भगवान भगवती दोन को वियोग भयो जहां ताई दिनकर दास जी चले तहां ताई सुधी रही पाछे सुधी विहीन वह गए रात्रि भर नाव चली पाछे सवारो भयो तब तुलसा ने शरणार विंदावी श्री महाप्रभु जी को स्मरण करवाओ तब चेत भयो और पूछो जॉडिल कहा है तुलसा ने कही पास ही है ऐसे करत कनो जाए सो पहले मला को गांव में दोहरायो छोटी बेटी को दूल्हा बहुत ही वैष्णव हो तो ताको खबरी करवाई पचास साठ वैष्णव को लेके सा, सामने साने आयो और जमाई पावन परियो। पाचे नाव की सब चीज उठाए के घर पहुंचाई दी वैष्णव सेवा में सहाय गए। पद्मनाभ दास जी की छोटी बेटी परम भगवती घर श्री घर जी पद्मनाभ दास जी के घर सो पधारी के भावात्मक स्वरूप सो नित्य अरोगते और पद्मनाभ दास जी को जमाई परदेसी वैष्णवन को आईवे के लिए दो ही गाड़ा और एक मनुष्य एक मजल सामने रहे आवे। सो में बैठाए के अपने घर पूर्वक सेवा करते और खरश दे के अडेल पहुंचा ऐसी वैष्णवन की टहल करते हमें आवे रु से धर्मी स्वरूप निर्वधि कृपायुक्त न हमें हाँ आमा दरेके दरेक कृपा विचार से पद्मनाभ दास जी जने छोटी लाली ने आवाज कृपा पात्र ने तेना समान करी देसे एक दिन पद्मनाभ दास जी के मन में आई छोटी लाली के घर तो श्री ठाकुर जब बराज नहीं तो कहाँ भोग धरते होएंगे मींस के भोग क्या धरता हसे आज जाके के देखू ऐसो विचारी छोटी लाली के घर गए कहाँ टेरा लग है वो गायो है पूछी बेटा कहाँ समय है छोटी लाली ने कही समय तो आपके यहाँ है हम तो आपको ध्यान करी पेट भरे ले तब पद्मनाभ दास जी टेरा सर गए तो देखे तो घर के सेवे स्वरूप साक्षात छोटी लाली के घर रोगी रहे हैं तब पद्मनाभ दास जी गदगद कंठ होए गिरी पर और कही बेटी तो पर ऐसी भारी कृपा कहाँ सो भई कहे मूल कृपा तो आपकी है और वैष्णव की टहल सो भली बुरी श्री ठाकुर जी हमारी मानी ले है फेरी चार कोर महाप्रसाद लियो तू है, मैं तो जानती तुलसा पे कृपा है पर तुलसा सो अधिक छोटी लाली पे कृपा है सो यह बात ऐसी है जो हरिजन की टहल में रहे ताकि हरी वर्ष रहे ता दिन सो पद्मनाभ दास जी की छोटी लाली की वार्ता कच्छु लिखवे में आवे नहीं धर्मी प्रसंग दिखायो कच्छुक दिन में बेटा चरणार्वीण में प्राप्त थो पद्मनाभ दास जी ने अपनी स्त्री को पंखा करत बेटा के बेटा को दिखायो मथुरा नाथ जी की सेवा करी रहा सेवा दर्शन करावे फेरी कच्छुक दिन में दे असक्त भई तब श्री मथुरा नाथ जी ने भीतर स्वाज्ञा करी सुखिन मेरी लीला में आओ तुमने मेरी ऐसी सेवा करी ताकि प्रशंसा कहाँ तय करो कहा तो श्री यशोदा जी के घर सुख पायो कहा तुम्हारे घर सुख पायो फेरी अगारी तुम्हारे कारण सुभूतल पे सेवा भोग ने सुखरूप स्वरोग सो so, समय श्री मथुरा नांद जी की लीला सामग्री के दर्शन भय वाई लीला में प्राप्त भय पाछे श्री ठाकुर जी श्री माँ प्रभु जी के घर पधारे सो so, ए श्री माँ प्रभु जी के सेवक पद्मनाभ दास जी ऐसे भगवदीय इनकी वार्ता दिन दिन क्षण क्षण की ऐसी है कहाँ ताए लिखे तो श्री आचार्य जी अति प्रमे बल थी આપના દરેક ધર્મો આપના દરેક ગુણ સેવકમાં પધરાવે છે અને આવા દાન કરનારા શ્રી વલ્લભ એટલે સર્વલક્ષણ સંપન્નાય નવા હશેવલ્લભી શકી જાય